हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे खांसी के लिए आप काली मिर्च का कैसे प्रयोग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, खांसी चाहे कफ वाली खांसी हो, चाहे वो सूखी खांसी हो, यानी कि गीली और सूखी दोनों तरीके की खांसी के लिए काली मिर्च काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। सांस नली और फेफड़ों में जो जमा हुआ कफ होता है उसे बाहर निकालने में काफ़ी हेल्पफुल होती है। तो यदि आप काली मिर्च का सेवन उस समय करते हैं जब आपको खांसी आ रही है, तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद होती है सूखी और गीली दोनों प्रकार की खांसी को ठीक करने में। तो फ्रेंड्स, जब भी आपको किसी को भी खांसी होती है तो थोड़ा सी काली मिर्च लेकर आप उसे मुंह में रख के चूसिए। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ होगा और हर तरीके की खांसी को ठीक करने में काली मिर्च काफ़ी ज़्यादा प्रभावशाली है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।